नमस्कार दोस्तों, मैं रमन एस्ट्रोलॉजर जेमस्टोन एक्सपर्ट। दोस्तों, चैनल को इतना प्यार, एपिसोड आप इतना देख रहे हैं, मैं बहुत तहे दिल से आपका धन्यवाद करता हूं। जेमलॉजी मैंने बहुत सारे अपने एपिसोड्स के अंदर बोला है, इसका रीबर्थ हो रहा है। यानी ये वेंटिलेटर पे जा चुकी थी, अब इसका रीबर्थ है। और रीबर्थ कैसे होगा? वो तब ही होगा जब आप ओरिजिनल लैब टेस्टेड सर्टिफाइड स्टोन डालेंगे, अन्यथा इसका रीबर्थ नहीं होगा। लेकिन दोस्तों, मैं फिर से एक चीज आपको बता देना चाह रहा हूं कि कहीं पे कोई भी अगर जेमलॉजी से रिलेटेड आपको कोई मिथ है, जो आपको लग रहा है कि ये चीज हमें समझ नहीं आ रही है, हम इसके ऊपर कुछ एपिसोड चाहते हैं डिटेल के अंदर, तो आपको हमारे नंबर के ऊपर 9876726492 जो नीचे भी डिस्प्ले हो रहा है, और आपको पूरे एपिसोड के अंदर वो नंबर पता लग जाएगा। वहां पे व्हाट्सएप कर दे। बिल्कुल, मैं पूरी कोशिश करूंगा, अपनी टीम को बोलूंगा कि एक ऐसा एपिसोड जो वाकई लोगों के देखने वाला हो, जो वाकई ही हमें लगेगा कि ये चीज शायद नेट पे नहीं है, तो बताई जाएगी। तो आपका इंटरेस्ट खराब नहीं करते हुए चलते हैं हमारे एपिसोड की तरफ। दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये जो श्रृंखला हमारी चल रही है ना, ये 2 प्लैनेट्स के ऊपर है। डाउट क्लियर कर रहे हैं, आगे ये 3 हो जाएंगे, आगे 4 हो जाएंगे, 5 हो जाएंगे। ये बहुत एक टेस्ट वाले एपिसोड है। जो ज्योतिष लर्न करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, जेमलॉजी के बारे में जानना चाहते हैं, बहुत एक डीप साइंस के बारे में, उनके लिए तो ये वरदान है। तो बात कर रहे हैं कैट्स आई, केतु और बुध ग्रह का जो स्टोन है वो है पन्ना। क्या ये दोनों इकट्ठे डाले जा सकते हैं? कुछ बेसिक चीजें अलग अलग पहले जान लें, ताकि बहुत क्लैरिटी के साथ आपको हर चीज का पता लगना शुरू हो जाए। देखिए, केतु को बृहस्पति और मंगल के साथ जोड़ा गया है। मैं फिर से बता दूं, केतु ग्रह का जो प्रभाव है, ये जस्ट लाइक मंगल और युपिटर के साथ जोड़ा गया है। ये दैविक प्लेनेट के अंदर भी आता है और राक्षसी प्रवृत्ति इसके अंदर नहीं है, क्योंकि अमृत की बूंद इसके शरीर के अंदर चली गई थी, और जिसके अंदर अमृत चला गया वहां पे राक्षसी प्रवृत्ति तो आप भूल ही जाएं, वो तो होगी ही नहीं। बहुत ही जबरदस्त, धमाकेदार, मेरा फेवरेट जो प्लेनेट है वो है केतु। मैं अपनी बात कर रहा हूं। तो ये 3 नक्षत्रों का स्वामी है, अश्विनी, मघा और मूला नक्षत्र। इस बात को आपको समझना पड़ेगा। अश्विनी अपने आप में बहुत जबरदस्त नक्षत्र है, मघा और मूला, यह बात अलग है कि वो रिजल्ट्स क्या होंगे, वो तो एक अलग अगर एपिसोड बनेगा तो केतु के ऊपर वो भी बताया जाएगा। लेकिन बात कर रहे हैं केतु की। बेवजह का डर लग रहा हो, भय लग रहा हो, यू आर नॉट ए गुड डिसीजन मेकर, आप फैसले लेने में मे भी होता है ना, करे रुके, क्या करें यार, ये केतु के अधीन ही आता है। एक और चीज मैं बता दूं, मोक्ष के दाता माने गए हैं केतु। साधना, तपस्या, पूजा पाठ, बहुत बड़ी बड़ी साधनाएं जो इसके पीछे भाग रहे हैं, सिद्धियों के पीछे, रिद्धियों के पीछे, निधियों के पीछे, तो भैया इधर उधर ना जाइए, केतु ग्रह ही आपको सब कुछ दिला देगा। तो इसका जो प्लेनेट का सबसे बढ़िया रत्न है वो है कैट्स आई। इटालियन आता है, वन ऑफ द टॉप से टॉप मैं मानता हूं इसको। इतना इंस्टेंट रिजल्ट है, आप एक बार डाल के देखिए, फिर मेरे को बताइएगा कि रिजल्ट होता क्या है।
लेकिन बात 2 प्लैनेट्स की कर रहे हैं, तो अब थोड़ी सी डिटेल बुध के बारे में भी जान लें। तो दोस्तों, कैसा लग रहा है ये जो आप एपिसोड देख रहे हैं? इंफॉर्मेशन बहुत छोटी होती है दोस्तों, लेकिन उसके फायदे मैं तो बोलूंगा जबरदस्त है, मिरेकल्स हैं। एक चीज आप समझ लें, ये जो चैनल आप देख रहे हैं, ये कोई भ्रम, कोई वहम किसी तरह का इसमें हम नहीं डालते, क्योंकि मैं बार बार बोलता हूं, एस्ट्रोलॉजी इज ए साइंस एंड द कैलकुलेशन ऑफ मैथ, नथिंग एल्स। भगवान जो है वो सबके ऊपर अपनी कृपा करते हैं। ये जो ग्रह हैं, नक्षत्र है, ये भगवान के नौकर हैं। जुड़ना पड़ेगा आपको इनके साथ, जुड़ना पड़ेगा पॉजिटिविटी के साथ। निकलिए वहम से, बाहर आइए। भ्रम और वहम आपको हर प्रकार से नेगेटिविटी देंगे। तो आइए चलते हैं हमारे एपिसोड की तरफ। बुध अपने आप में बहुत ही जबरदस्त प्लेनेट है। बुध आदित्य राजयोग जो बनता है ना, सूर्य बुध आदित्य राजयोग, वो भी इसी की बदौलत बनते हैं। बुध को नपुंसक प्लेनेट बोला गया है। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ज्योतिष के अंदर कुछ अलग ही इसकी हिस्ट्री है, अलग ही इनकी धारणा है। वो हिस्ट्री कभी किसी और एपिसोड में बताएंगे। लेकिन बोला जाता है बुध जिनके साथ बैठते हैं वैसे ही हो जाते हैं। यानी ये पानी है, जिसके साथ मिल गया वैसा ही हो गया। बहुत धमाकेदार प्लेनेट है। मास्टरमाइंड, दिमाग के अंदर जो न्यूरो प्रॉब्लम्स होती है ना, सो मेनी पीपल्स आर फेसिंग न्यूरो प्रॉब्लम्स, तो ये सब बुध के अधीन है। हमारा ब्रेन, हमारे बोलने का ढंग, हमारे बोलने की कला, क्या आप जो बोल रहे हैं उसमें वजन है। अब बात वजन की कर रहे हैं, आईटी इंडस्ट्री सारी बुध के अंडर है, ये भी जान लो आप। आईटी के जितने बड़े बड़े, इन्फोसिस के जो छोटा बड़ा बंदा है, वो सब बुध के अधीन है। बड़े बड़े कवि, बहुत बड़े बड़े राइटर, लेखक, स्टोरी मेकर्स, स्टोरी लिखने वाले, ये सब बुध के अधीन आते हैं। बुध बुद्धि के मालिक हैं। द वे ऑफ टॉकिंग, मीठा बोल रहे हैं या कड़वा बोल रहे हैं, ये बुध के अधीन ही आता है। तो यहां पे बुध का रत्न, जाम्बियन पन्ना, क्या हम केतु का जो रत्न है कैट्स आई उसके साथ डाल सकते हैं? तो मैं आपको बता दूं, ज्योतिष के माध्यम से, मैं अपनी पर्सनल कोई ओपिनियन नहीं दे रहा, मैं फिर से बता रहा हूं। कई बार लोग हमें क्वेश्चनिंग करते हैं कि आप अपना पर्सनल ओपिनियन दें, तो यहां पे ज्योतिष के माध्यम से ये सारी चीजें होंगी। वैदिक ज्योतिष, जो ज्योतिष का अपना मूल आधार है, उसके ऊपर ही आपको ये एपिसोड मिलेगा। कोई इधर उधर फालतू वाली बातें नहीं मिलेंगी। तो मैं बता दूं, बहुत अच्छे से, बहुत बढ़िया से ये परमिशन है, ये आज्ञा है कि आप ये दोनों रत्न पहन सकते हैं। धमाकेदार रत्न है। एक मोक्ष के दाता है, एक वाणी के प्रदाता है। क्या बोल रहे हैं, क्या लोग उसको समझ रहे हैं, तो ये सब बातें तभी संभव होती हैं जब कुंडली के अंदर केतु और बुध आपस में एक बॉक्स में आ जाएं। केतु बुध के सामने आ जाए या बुध केतु के सामने आ जाए, एक ही नक्षत्र के अंदर आ जाए। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूं कि दोनों इकट्ठे पे बैठे हैं, महादशाएं लग जाए, बुध की लग जाए, केतु की लग जाए, तो ये समझ के चलिएगा कि 1 सेकंड भी ना लगाएं, तुरंत से पहले आपने ये दोनों रत्न धारण कर लेने हैं। एक बुधवार को डलेगा, एक शनिवार को डलेगा। बुधवार को आपने पन्ना डालना है, शनिवार को आपने कैट्स आई डालना है। बुधवार को 11:30 से पहले बुध के वैदिक मंत्रों द्वारा पूजा करवा के, शुद्धिकरण करवा के, चांदी में आपने इसको डालना है। इसको पंच धातु में भी पन्ने को डाला जाता है। वो कैसे डाला जाता है? कोई ऐसे धर्म है, रिलीजियस है, जिसके अंदर परमिशन नहीं है चांदी डालने की, तो वहां पे पंच धातु का हम सहारा ले सकते हैं। जैसे कि आप एपिसोड के अंदर देख ही रहे हैं
कि पूरे की पूरी जो पिक्चर बनी हुई है ये पंच धातु के अंदर बनी हुई है। कैट्स आई ये पंच धातु में भी जाएगा और चांदी में भी जाएगा। ये शनिवार शाम 6 बजे के बाद केतु के वैदिक मंत्रों द्वारा प्राण प्रतिष्ठा करवा के, पूजा करवा के आपने इसको डालना है। फिर देखिएगा क्या क्या नजारा है। ये एक अकेला नहीं, 2 11 हैं। नहले पे दहला, सोने पे सुहागा, ऐसी बहुत सारी उदाहरणें हैं। तो दोस्तों, बहुत सारे लोग जो अभी डाउट में थे कि हम केतु का रत्न पन्ने के साथ डालें या कुछ और, जैसे पन्ने के साथ मोस्टली क्या होता है, लोग आपको बहुत सारे ऐसी भ्रांतियां हैं जो डरा देती हैं, जबकि डरने घबराने वाली बात नहीं है। ये कॉम्बिनेशन बहुत स्ट्रांग, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा, बहुत ही आपके लिए गुड फेथ लेकर आएगा, बहुत ही आपके लिए गुड एनर्जी लेके आएगा, बहुत ही आपके लिए पॉजिटिविटी लेकर आएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं बार बार बोलता हूं, लैब टेस्टेड सर्टिफाइड स्टोन ही आपने लेने हैं। चालू रत्न बिल्कुल ना लें, जो आप ऐसे ही गए लिया डाला, उसका कोई फायदा नहीं है। बढ़िया रत्न, लैब टेस्टेड सर्टिफाइड, हाईएस्ट ग्रेविटी पत्थर आपकी जिंदगी चेंज कर देगा। डालिए मेरे कहने पे। यह बहुत जरूरी है कि आप उन 2 ग्रहों के अंदर किसी एक ग्रह का फल नष्ट ना कर दें, खत्म ना कर दें, ताकि जो चीजें आपको मिलनी थी वो अभी तक मिली ही नहीं है। जबरदस्त एपिसोड अभी आपने जो देखा है दोस्तों, ये मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये जो हमारा चैनल है इसके ऊपर अब देखा जाए तो रत्न तो 9 है, लेकिन एपिसोड 2000 ये कैसे हो गया? यही चीज है दोस्तों। क्यों? क्योंकि जेमलॉजी की हर एक बारीकी, धातु हो, जेम्स हो, दिन हो, वार हो, मुहूर्त हो, वजन हो, हर एक चीज आपको बताई जा रही है, डिटेल के अंदर बताई जा रही है, ताकि आप कहीं ना कहीं जो भ्रम के अंदर फंस चुके हैं बाहर आए। दोस्तों, अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, आपको करना क्या पड़ेगा? अभी के अभी YouTube चैनल, ट्विटर, इंस्टा, फेसबुक पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं बाय द नेम ऑफ रमन मल्होत्रा। और हाँ दोस्तों, ये जो नंबर देख रहे हैं 9876726492, वन ऑफ द बेस्ट नंबर। अगेन आई कैन आस्क यू, 9876726492। ये नीचे भी डिस्प्ले हो रहा है, इसके ऊपर आपने व्हाट्सएप चल रहा है। ये हमारे ऑफिस में, जो भी हमारे ऑफिस में इस नंबर के ऊपर अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ छोड़ेगा, उसको एक हमारे ऑफिस से प्रोसीजर आएगा, उसे आप फॉलो करिए। आने की जरूरत ही नहीं है, आप अपने घर बैठे अपना, अपनी वाइफ, अपने बच्चों का, माताजी, पिताजी, सबका हॉरोस्कोप चेक करवा सकते हैं। अगर उनके पास डेट ऑफ बर्थ नहीं है, गलत है, तो बहुत सिंपल रास्ता दे रहा हूं, दोनों हाथों की लकीरों की फोटो और नाम व्हाट्सएप करिए, आपको प्रोसीजर आएगा। तो मिलते हैं बहुत जल्द, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, हैव ए नाइस डे। रमन जी से कंसल्ट करने के लिए आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। सिर्फ उनका फोन नंबर 9876726492 मिलाकर अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं और डायरेक्ट उनसे फोन पर बात करके आप अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं। सो बुक योर अपॉइंटमेंट नाउ।